जिसे हिंदी में हम बोलते हैं कबूतर। नेक्स्ट है आउल, जिसे हिंदी में हम बोलते हैं उल्लू। अगला है पैरट, जिसे हिंदी में हम बोलते हैं तोता। नेक्स्ट है क्रो, जिसे हिंदी में हम बोलते हैं कौवा। अगला है कुकू, जिसे हिंदी में हम बोलते हैं कोयल। ये है पिकॉक, जिसे हिंदी में हम बोलते हैं मोर। नेक्स्ट है स्वान, जिसे हिंदी में बोलते हैं हंस। अगला है स्पैरो, जिसे हिंदी में हम बोलते हैं गौरैया। नेक्स्ट है वल्चर, जिसे हिंदी में बोलते हैं गिद्ध। नेक्स्ट है वुड पीकर, जिसे हम हिंदी में बोलते हैं कठफोड़वा। अगला है बैट, जिसे हिंदी में हम बोलते हैं चमगादड़। नेक्स्ट है कॉक, जिसे हिंदी में हम बोलते हैं मुर्गा। नेक्स्ट है ईगल, जिसे हिंदी में हम बोलते हैं चील। नेक्स्ट है हॉक, जिसे हिंदी में हम बोलते हैं बाज। अगला है मैना, जिसे हिंदी में हम बोलते हैं मैना। नेक्स्ट है